इस जड़ी से आपको हम अवगत कराते हैं। आइए, इसको कहते हैं अपामार्ग। अपामार्ग इसमें जो होता है लंबी लंबी धारियाँ होता है। लोग गांव में चिड़चिड़िया भी कहता है इसको। लंबी लंबी धारी होता है। इसकी जो है बहुत सारे काम पे आता है ये जड़ी। ये बहुत औषधि का रूप में बहुत ये ताकतवर है और बहुत सारे काम पे आता है। देखिए, पहला काम, जिसको भोग नहीं लगता है इसके लिए इसको दाल में मिला करके खा सकते हैं, पकौड़ी बना करके खा सकते हैं इसको। इसके भोग जो है लगने लगेगा। और दूसरा, किसी को पेशाब जलन होता है तो इसको जो है धुल करके गर्म पानी में इसको उबाल करके उसके पानी को छान करके उसको पानी पीने से पेशाब साफ होता है, पेट का गैस ख़त्म होता है, ये सब दूर होता है इससे। ये औषधि बहुत बढ़िया औषधि है। और देखिए, हमारे सादे आयुर्वेदिक चैनल को सब्सक्राइब करें और जितना जितना हो सके शेयर कीजिए। आपसे हमारा गुजारिश है, क्योंकि और भी ऐसे वीडियो आपके पास हम ला सकें, आपके लिए बना सकें। और बेल आइकन का बटन भी दबाएं, सब्सक्राइब करें। और इसकी जो जड़ है ये बहुत ही लाभदायक है। इसका जड़ किसी को, जैसे कि मासिक का धर्म किसी को नहीं होता है, किसी को मासिक नहीं होता है, उसके लिए भी ये जड़ जो है बहुत प्रभावशाली है। इस जड़ को बढ़िया से धुल दीजिए और जब महीनवारी चलने लगता है महीना, उसको 3 खुराक खिलाना पड़ता है। उसके बाद जो उसको गर्भ रुक जाता है। ये इतने ही खतरनाक है जड़ है। बहुत बढ़िया औषधि है। और किसी को खलाफा हो गया है, खांसी हो गया है, बहुत ज़्यादा नहीं छूट रहा है, खलाफा के लिए भी ये बहुत ख़तरनाक है। जिसको बलगम जम गया है अंदर, कफ हो गया, बुखार होता है, उसके लिए भी है। इसकी पत्तियां को काढ़ा बना करके बर्तन में दे करके पत्ती को धुल करके काढ़ा बना के उसमें शहद डाल करके खाने से बलगम दूर होता है और सब बीमारियां जो है ये दूर होने लगता है। और ये कम से कम जो है 100 से ऊपर काम पे आता है ये औषधि। किसी के पेट में अगर मीठा मीठा दर्द होने लगता है, रुक गया, उसके लिए भी ये जो है बहुत ख़तरनाक होता है। इसकी जो है पकौड़ी बना के खाइए, दिन में कम से कम 3 खोड़ा, सब चीज़ दूर होने लगता है। ये बहुत ही लाभदायक चीज़ है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।